दोस्तों ये लड़का गन्ने में कैप्सूल डालने लगता है, फिर उस गन्ने को मशीन में डाल देता है, फिर उस जूस को छानकर गिलास में ले लेता है। इधर ये आदमी भागता हुआ आता है और जूस से भरे गिलास को पी लेता है। तब लड़का, अबे इसे मत पी मरेगा तू, पर आदमी तो दोनों ही गिलास पी लेता है। तभी सेठ आ जाता है। तब लड़का, अबे हरामखोर, मैंने इसमें सेठ के लिए स्पेशल नींबू नमक और मसाला डाला था और तूने पी लिया। अब जल्दी से 100 रुपए दे और निकल यहाँ से। फिर आदमी पैसे देकर वहाँ से चला जाता है। इधर सेठ, मैं तेरे पास ही खड़ा रहूंगा, तू अब बना जूस। तब लड़का जूस बनाने लगता है, पर नमक का बहाना बनाकर वहां से निकल लेता है और आगे जाकर नमक के अंदर कैप्सूल मिलाने लगता है। इधर यह आदमी फिर से आ जाता है, कहता है, अबे वह हरामी लड़का कहाँ है, उसने जूस में ऐसा क्या मिला लिया। तभी आदमी के पेट में गड़बड़ होने लगती है और वहां से चला जाता है। इधर आदमी देखता है तो वहां पर कैप्सूल पड़ी होती है। पर अब आगे जो हुआ, देखने से पहले तुम लड़कियों को तो भर भर कर लाइक करते हो। आज देखता हूँ कौन कौन अपनी माँ के लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में आई लव यू माँ लिखता है। फिर सेठ लड़के को वह जूस पिला देता है।